जैसे ही कोई टीरेक्स मूवी में दहाड़ मारता है तो उसकी आवाज हमें कुछ ऐसे सुनाई जाती है, मतलब एकदम तबाही, तोड़ फोड़, घुसेल राक्षस जैसी। पर असल में रियलिटी तो कुछ और ही होती है। आपके एक सब्सक्राइबर से मुझे आगे बढ़ने की ताकत मिलती है और हमें साथ इस चैनल को और भी बड़ा बना सकते हैं। दरअसल आज की टेक्नोलॉजी की मदद से वैज्ञानिकों ने यह पता कर लिया है कि असली टी-रेक्स की आवाज कैसी होती थी, और असलियत में तो उनकी असली आवाज मूवी में दिखाई गई आवाज से भी बहुत ज्यादा खतरनाक है।